दोस्तों इस फार्म के अंदर आप देख सकते हैं कि मुर्गियां कितनी एक्टिव हैं। ये बच्चा इन मुर्गियों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है, फिर भी मुर्गियां पकड़ में नहीं आ रही हैं। इस समय यूपी का टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस होने के बावजूद भी ये मुर्गियां काफ़ी आराम से बैठी हुई पोल्ट्री फार्म में। इसके लिए इस किसान ने सिर्फ एक व्यवस्था की है, अपने फार्म का पर्दा मैनेजमेंट काफ़ी बेहतर तरीके से किया है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पर्दे पर पानी का छिड़काव किया जा रहा है। ये पानी का छिड़काव ऊपर पत्रे के ऊपर स्प्रिंकलर सिस्टम लगा के पर्दे को पूरी तरह से फुहारे से टेम्परेचर को मेंटेन करने की व्यवस्था की गई। यह व्यवस्था काफ़ी अच्छी है। अगर इस गर्मी में ऐसे हृष्ट-पुष्ट और एक्टिव मुर्गियां चाहते हैं तो आपको यह व्यवस्था करनी पड़ेगी और काफ़ी अच्छा उत्पादकता आप ले सकते हैं।